हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग गाइस। आज हम बनाने वाले हैं जीरा आलू एंड शीर कौरमा, हैदराबादी शीर कौरमा। एक्चुअली वीडियो बनाने के लिए तो सुविधा नहीं हो रहा है, फिर भी देखूंगा तो अगर कुछ मिला ऐसा चांस तो थोड़ा बहुत बना के डाल दूंगा वीडियो। तो हम लोग यहाँ बनाने के लिए क्या करते हैं ना, हर एक चीज़ ग्राम में लेना पड़ता है। सेम आज जैसा बनाए कल भी बनाए तो सेम ऐसे ही निकलना चाहिए, इसलिए हमको हर एक चीज़ ग्राम में लेके बनाना पड़ता है।